am Bhavna from Riding Hill Central School. Today I will be taking a maths classes for trigonometry. And for this chapter, like for trigonometry, this is the last class. And after that, if you have any doubt, when you will text me, I will make a video for that. But today, from my side, trigonometry, this is the last video. Today I will be doing exercise questions. Okay. And one more thing I would like to add, like I am not getting doubt questions from you all. Because if you are not practicing, just by seeing videos, you are not able to do the mathematics questions. So I request you all to do practice a lot. Minimum 3 hours a day you have to practice. Otherwise, you will not able to get it. Because I will cover my syllabus. Once I will finish the trigonometry, I will start with the height and distance. And then we will go for the mensuration. So all the chapters will be covered and you will be left out because you are not practicing. I think two weeks I had already given to you, and I think it is sufficient for the trigonometry to practice a lot. And if you had practiced, so you will be able to go to the next chapter. So maybe if you are not practiced more, so coming Saturday, Sunday, you just practice a lot. If you have any doubt, you just text me. And one more thing, I had given you some questions, 23 questions that I wrote. If you have practiced all, if you have any doubt, you just text me and all. Today I'll be doing exercise questions for you from 8.1 to 8.4, all the questions, whichever is tough. Okay, apart from this, if you are getting any doubt, just tell me. I'll be just text you. Okay, so let's start with the first exercise 8.1. Okay. In exercise 8.1, I discussed one question which was there. Second, I am discussing this question number 7. It is given like cot theta is equal to 7 by 8. Evaluate first 1 plus sine theta, 1 minus sine theta, then 1 plus cos theta, 1 minus cos theta. Second you have to evaluate is cot theta square. Sorry, it's not cot theta square, it is cot square theta. So theta, yahan pe question mein diya hai, given hai ki cot is theta hai, jo ki equal hai 7 by 8 ke. And humko evaluate karna hai 1 plus sin theta, 1 minus sin theta. Divided by 1 plus cos theta, 1 minus cos theta. इस क्वेश्चन को हम दो तरह से कर सकते हैं. फर्स्ट वे है कि आप एक ट्रायंगल लेंगे जिसमें cot theta होता है बेस का हाइपोटेन्यूस, तो बेस इज 7 के, हाइपोटेन्यूस इज 8 के. ओके, डिपेंडिंग ऑन दैट, सॉरी cot theta, सॉरी अनफॉर्चुनेटली सॉरी, cot theta होता है बेस पर परपेंडिकुलर. तो बेस पर परपेंडिकुलर में बेस क्या हो गया आपका 7 के और परपेंडिकुलर 8 के. इस तरह से हम एक वैल्यू करके निकाल सकते हैं, लेकिन हम इसको इतना कॉम्प्लिकेट नहीं करेंगे क्योंकि सिमिलरली हमको जैसे ही क्वेश्चन दिखता है, हमको यहाँ पे ए प्लस बी ए माइनस बी, ए प्लस बी ए माइनस बी दिखता है इजिली. ओके, तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले इसको फर्स्ट सॉल्व करने के लिए 1 प्लस साइन थीटा को हम क्या लिख सकते हैं, ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर. तो 1 माइनस साइन स्क्वायर थीटा, सिमिलरली 1 माइनस कॉस स्क्वायर थीटा. ठीक है, यहाँ से हमने ये देखा ए प्लस बी ए माइनस बी को हम लोग ने 1 माइनस साइन स्क्वायर थीटा कॉस स्क्वायर थीटा लिख दिया. अब आपको पता है यहाँ पे कि साइन स्क्वायर थीटा प्लस कॉस स्क्वायर थीटा इज 1. आपको ये वैल्यूज पता है, तो यहाँ से 1 माइनस साइन स्क्वायर थीटा क्या होगा, कॉस स्क्वायर थीटा. सिमिलरली 1 माइनस कॉस स्क्वायर थीटा क्या होगा, साइन स्क्वायर थीटा. सो ऑब्वियसली कॉस थीटा बाय साइन थीटा, सो कॉस थीटा बाय साइन थीटा होल स्क्वायर, इट विल बी कॉट स्क्वायर थीटा. कॉस बाय साइन, साइन बाय कॉस टैन होता है, तो कॉस बाय साइन इज कॉट थीटा. कॉट स्क्वायर थीटा, कॉट थीटा आपके पास दिया हुआ है, कॉट स्क्वायर थीटा क्या होगा, 7 स्क्वायर बाय 8 स्क्वायर, दैट इज 7 से जो 49, 8 8 से 62. ठीक, दोनों आंसर आपका आ गया इस क्वेश्चन का. ठीक है, ठीक है, इसको जब हम एक्सरसाइज 8.1
एग्जाम में आपसे नहीं पूछा जाएगा कि आप आपको जो प्रेफरेबली जो सही लगे, जो मेथड आपको इजी क्लिक करें जल्दी से माइंड में, उससे आपको ये करना है। तो हमको ये डायरेक्ट दिख रहा है कि यहाँ फॉर्मूला यूज हो सकता है, तो हम डायरेक्ट यूज करके हम इजीली वैल्यूज निकाल लेंगे। ठीक है, नाउ लेट्स गो टू नेक्स्ट क्वेश्चन। सेम एक्सरसाइज, क्वेश्चन नंबर 9। Now second question, what we are doing is question number 9 from exercise 8x1. In this it is told like in triangle ABC, right angle at B, if tan A is equal to 1/√3, find the value of these two. So जब बोला गया है कि आपको एक triangle है जिसका value tan A का दिया हुआ है, तो हमने पहले triangle बनाया, ठीक? बोला right angle at B, obviously this one will be B A C. Then, अब क्या बोला है, tan A is equal to 1/√3, ठीक? tan A is equal to 10/√3, tan theta is perpendicular by base. What is the perpendicular for angle A? It will be BC. Obviously, tan A के जो opposite है, वो होता है आपको perpendicular. तो tan A के लिए opposite ये है, तो ये हो गया BC by base AB, ठीक? What 1/√3? Suppose करो हम इसको K से डिनोट करें, क्योंकि एक कटने के बाद कोई भी वैल्यूज हो सकती है, तो हम इसको AB को √3 K और BC को हम K से डिनोट करते हैं। तो इफ अगर ये √3 K है और ये K है, तो what will be this? ये कैसे आएगा? पाइथागोरस थ्योरम से। तो AC will be root of square of both, ठीक है? तो क्या हो जाएगा? 3 + 1 = 4k² और फिर root करेंगे। सबसे पहले बोला है हमको वैल्यू चाहिए साइन ए की। साइन ए, साइन ए इज परपेंडिकुलर बाय हाइपोटेन्यूज, तो साइन ए ये है, तो इसके लिए परपेंडिकुलर के हो गया, हाइपोटेन्यूज 2k, के बाय 2k, इसकी वैल्यू हो गई 1/3। सिमिलरली हम कॉस ए भी निकाल लेते हैं। कॉस ए क्या है? बेस बाय हाइपोटेन्यूज, तो यहाँ बेस क्या है हमारा? √3k, hypotenuse 2k, ये क्या हो गया? √3/2, ठीक? सिमिलरली अब हम नेक्स्ट निकाल लेंगे sin c, sin c means this angle, ठीक? इसके लिए perpendicular क्या होगा? AB, तो √3k by hypotenuse 2k, तो ये क्या हो जाएगा? √3/2। सिमिलरली cos c, इसकी वैल्यू क्या होगी? cos c के लिए cos यहाँ पे है, तो cos का क्या होता है? बेस बाय हाइपोटेन्यूज, बेस क्या हो गया? k, k बाय 2k, तो क्या हो गया? 1/2। इससे हमने क्या किया? sin a
कॉस ए साइन सी कॉस सी की वैल्यू निकालनी। अब जब तुम इस क्वेश्चन को देखोगे तो इस क्वेश्चन में दोनों क्वेश्चन में बस इन्हीं चारों की वैल्यूज को पुट करना है और हमको आंसर मिल जाएगा। तो फर्स्ट में हम पहले करेंगे साइन ए कॉस सी, साइन ए इज 1/2, कॉस सी इज 1/2 प्लस कॉस ए √3/2, साइन सी √3/2। ठीक, ये क्या हो गया 1/4 प्लस 3/4, ऑब्वियसली क्या हो गया 4/4 इज 1। ठीक है, ये आ गया हमारा पहले का। सिमिलरली जब कॉस सी माइनस साइन सी पूछेगा तो आपको उसमें कॉस सी की वैल्यू डालना है माइनस साइन साइन सी की वैल्यू डालनी है, जिससे हमारा ये इजिली सॉल्व हो जाएगा। ठीक, आई होप इट इज क्लियर टू यू। लेट्स गो टू नेक्स्ट क्वेश्चन। ओके, वन मोर क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 10। दिस आई एम डूइंग बिकॉज आर स्टूडेंट मिस्टर आदित्य आस्क्ड दिस क्वेश्चन, ही हैज डाउट इन दिस क्वेश्चन, सो विल डू दिस क्वेश्चन वंस एंड देन विल गो फॉर द नेक्स्ट एक्सरसाइज। In this, it is given in triangle PQR, right angle at Q, and given hai ki PR plus QR 25 hai and PQ is 5. Determine the value of sin t, cos t and tan t। ठीक है, इस क्वेश्चन को ध्यान से देखिए। इसमें क्या बोला है कि पहला एक ट्राइंगल बनाना है, ट्राइंगल जो कि राइट एंगल है हमारा किस पे, क्यू पे, पी क्यू आर। राइट एंगल एट बी गिवन है कि पी आर, पी आर प्लस क्यू आर इज 25, पी आर प्लस क्यू आर पहले जो भी गिवन है हम यहाँ पे लिखेंगे। कोई भी क्वेश्चन सॉल्व करने से पहले जो भी आपके पास गिवन है क्वेश्चन में उसको लिखना ज़रूरी है। ये जब आप मैथ्स का क्वेश्चन जब एग्जामिनेशन में अटेम्प्ट करेंगे तो ऑलवेज फर्स्ट हमें राइट करना है कि गिवन क्या है। गिवन लिखने के बाद देन विल गो फॉर द सॉल्यूशन। ठीक, गिवन है पी आर प्लस क्यू आर इज इक्वल टू 25 एंड पी क्यू इज इक्वल टू 5। पी क्यू 5 है और ये प्लस ये दिया हुआ है हमारे पास कितना 25। ठीक, और हमको वैल्यूज निकालनी है क्या, साइन टी कॉस टी एंड टैन टी। ठीक, अब हमारे पास ऑब्वियसली सभी इंडिविजुअल वैल्यूज निकालने के लिए इस एंगल पे हमको ये और ये पता होना चाहिए ऑब्वियसली, तो इसको हम क्वेश्चन वन ले लेते हैं। अब पाइथागोरस थ्योरम के अकॉर्डिंग क्या होना चाहिए हमारा, पी आर स्क्वायर क्या होगा, पी क्यू स्क्वायर प्लस क्यू आर स्क्वायर होगा। ठीक, अब से एकदम ध्यान से देखेंगे इसको कि क्या करना है। देखो जब भी ये पी आर और क्यू आर का टर्म को एक साथ रिलेट किया, पी क्यू को एक साथ रिलेट किया, तो हमको पहले उनको एक साथ आना है। हम इसको लिखेंगे पी आर स्क्वायर माइनस क्यू आर स्क्वायर इज इक्वल टू पी क्यू स्क्वायर, फिर अगर ये इधर आ गया। ठीक, अब हमको ये दिखना है कि ये ए प्लस बी ए माइनस बी के फॉर्म में है, ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर, तो इसको लिख सकते हैं पी आर प्लस क्यू आर, सिमिलरली पी आर माइनस क्यू आर इज इक्वल टू पी क्यू स्क्वायर। ठीक, अब पी आर प्लस क्यू आर हमको पता है गिवन है कि इट इज 25, पी आर माइनस क्यू आर हमें नहीं पता है और पी क्यू स्क्वायर इज 25 पर है, 25 कट गया, तो पी आर माइनस क्यू आर इज इक्वल टू 1 बचा। दिस इज आर इक्वेशन नंबर सेकेंड। अब हमारे पास दो इक्वेशन है तो हम इजीली सॉल्व कर सकते हैं इन दोनों को बाय एडिंग 1 and 2, दोनों को ऐड करने के बाद कैसे ऐड करेंगे, पी आर प्लस क्यू आर इज इक्वल टू 25, पी आर माइनस क्यू आर इज इक्वल टू 1, तो ऐड करेंगे तो कट जाएगा आपका ये 2, पी आर इज इक्वल टू 26, पी आर इज इक्वल टू 14, थर्टी निकलेगा। ठीक, अब पी आर हमको 30 निकल गया, ये हम
13 है, तो और व्हाटएवर क्यू आर विल बी इक्वल टू, यहाँ से इस इक्वेशन से देख लीजिए क्यू आर क्या होगा, पी आर माइनस वन दैट इज 13 माइनस वन दैट इज 12। तो अब हमारे पास दोनों वैल्यूज है, पी आर कितना है, पी आर हमारा यहाँ 13 है, सिमिलरली क्यू आर हमारा क्या है 12 है, सारी वैल्यूज अब हमारे पास आ गई। अब हमको निकालना है साइन पी इज परपेंडिकुलर बाय हाइपोटेन्यूज, परपेंडिकुलर कितना है 12, हाइपोटेन्यूज कितना है 13, 12 बाय 13। सिमिलरली कॉस पी परपेंडिकुलर, कॉस क्या होता है आपका बेस बाय हाइपोटेन्यूज, तो बेस कितना है आपका 5, हाइपोटेन्यूज कितना है 13, 5 बाय 13। टेन पी, टेन है परपेंडिकुलर बाय बेस, परपेंडिकुलर कितना है आपका 12, बेस क्या है 5। तो ये आंसर हमारा सॉल्व होता है, ठीक है। इसी के साथ हम एक्सरसाइज 8.1 से हम नेक्स्ट एक्सरसाइज 8.2 पे मूव करेंगे। सो टिल नाउ वी हैव स्टडीड टिल 8.1, नाउ वी विल डू फ्यू क्वेश्चंस ऑफ 8.2। इट इज वेरी इजी एक्सरसाइज, इन दिस आई ऑलरेडी टोल्ड यू, यू जस्ट हैव टू पुट द वैल्यूज ऑफ ऑल द एंगल एंड यू विल गेट द आंसर। So I'll not go in deep into this, like so many questions, we'll do some two questions, you will get to know, because in already when in previous videos when I taught you, I solved enough example of it. So we'll discuss some two questions for exercise 8.2. Okay, first question. Question number one, fifth question I'm telling you, is 5 cos square 16 plus 4 sec square 30 minus 10 square 45 by sin square 30 plus cos square 30. So this is the question from 8.2, question number 1, fifth question. So यहाँ पे आप देख रहे हैं क्वेश्चन में क्या बोला है, 5 cos square 60 plus 4 sec square 30 minus 10 square 45 डिवाइडेड बाई 10 square 30 प्लस कॉस स्क्वायर 30। तो अब जब इस तरह का क्वेश्चन है, अभी जिसमें 8.2 में हमने डिस्कस नहीं किया था, जैसे 8.4 में है आइडेंटिटी इसका कि साइन स्क्वायर प्लस कॉस स्क्वायर इक्वल टू 1। तो ये आइडेंटिटी यूज करके आप यहाँ डायरेक्टली कर सकते हैं, अदरवाइज अगर आप नहीं करना चाहते वैल्यूज पुट करके करना चाहते हैं दैट इज ऑल्सो फाइन, ठीक है। तो अभी इस एक्सरसाइज के लिए हम पहले सिर्फ वैल्यूज पुट करके करेंगे। सपोज 5 एक और चीज हम साइन लिख लेते हैं, बस कॉस एंड 10, ठीक है। ये इस तरह से हम लिखेंगे, साइड में एक रफ आइडिया हो जाता है कि अगर कोई इनकेस कोई वैल्यूज इधर उधर मिस कर दे तो क्वेश्चन इसकी वजह से रॉन्ग हो जाता है, इसलिए हम इस वैल्यूज को लिख लेंगे, ठीक। अब हमसे पहले पूछा है 5 cos square 30, तो cos 30 इज √3/2 स्क्वायर है, तो √3/2 का 2 स्क्वायर प्लस 4 sec square 30, 4 sec square, sec क्या होता है 1/cos, तो 1/cos sec 30 इज व्हाट, अगर sec cos 30 इज √3/2 तो व्हाट इज sec 30, 2/√3, 2/√3 का 4 स्क्वायर माइनस 10 45 इज 1, तो 1 का स्क्वायर बाय साइन स्क्वायर 30, साइन 30 इज 1/2, 1/2 का 4 स्क्वायर। सिमिलरली cos 30 इज √3/2, √3/2 का 4 स्क्वायर, ठीक। ये हमारा वैल्यूज हमें जस्ट वहाँ से वैल्यूज इस क्वेश्चन में पुट कर दिया। अब आप इसको करो 5 × 3/4 प्लस 4 × 4/3 माइनस 1/1/4 प्लस 3/4, ठीक। क्या हो गया, 5 × 15/4 प्लस 4 × 16/3 माइनस 1/, दिस विल बी 1, ठीक है। आ गया, अब इसको आप सॉल्व करेंगे आपको इजीली आंसर मिल जाएगा। सो आई एम गोइंग डिटेल, यू जस्ट सॉल्व दिस वन, यू विल गेट द आंसर ऑफ दिस। नाउ टू लेट्स गो टू नेक्स्ट क्वेश्चन।
Fourth question. 2 10 square 30. 1 minus 10 square 30. 10 तो आपको पता है 0, 1/√3, √3, 1/√3, ठीक है, सही. जब हमसे पूछा इसमें कि इसमें ज़्यादा वैल्यूज डाली नहीं है, 10/30 पूछा, जो कि 1/√3 होता है, तो 2 × 1/√3 का होल स्क्वायर, 1 − 1/√3 का होल स्क्वायर. जस्ट सॉल्व दिस, यू विल गेट द आंसर. सो मेरे को लगता है ये 8.2 एक्सरसाइज बहुत ही ईजी है. जस्ट यू हैव टू पुट अ फॉर्मूला. और इवन अगर आइडेंटिटी भी यूज करनी है तो उसमें 2 या 3 आइडेंटिटी जो आपके पास है, जैसे कि साइन स्क्वायर प्लस कॉस स्क्वायर एंड 1 + 10 square 1 + 4 square. तो ये आइडेंटिटी यूज करके आप जस्ट उसमें वैल्यूज पुट कीजिए, निकल जाएगा. तो आई होप एक्सरसाइज 8.1 और 8.2 आप लोगों ने प्रैक्टिस कर लिया होगा. और मोस्टली जो हार्ड क्वेश्चन थे, कुछ और डिफरेंट क्वेश्चन थे, वो मैंने आपको करा दिए हैं. इसके अलावा अगर आपको एक्सरसाइज से कोई डाउट होता है तो आप मेरे को टेक्स्ट कीजिए. अदरवाइज जो क्वेश्चन दिए गए हैं एक्स्ट्रा क्वेश्चन, उसको सॉल्व करके प्लीज़ गेट बैक.